हाँ जी दोस्तों, स्वागत है आज की हमारी एक और नई वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम काम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपने न्यू मिनी फार्म हाउस पे। तो इसके बारे में डिटेल में आपको आगे पता चलता रहेगा। फिलहाल इस पे काम शुरू करते हैं। पहले इसका बेस रेडी करेंगे। तो दोस्तों ये आप यहाँ पे देख सकते हैं अपना जो मिनी फार्म है उसका बेस यहाँ पे रेडी कर दिया है। वहाँ पे जो मार्किंग की है यहाँ से काम शुरू करना है फार्म हाउस का। तो फार्म हाउस के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है ईंटें। तो ईंटें लाते हैं। तो यहाँ पे जो हमें काफ़ी ईंटों की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले तो यहाँ पे लाते हैं ईंटें, उसके बाद जो है काम शुरू करेंगे। तो इस काम के लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं अपना जॉन डीयर 5310 ओल्ड मॉडल। ठीक है, ये ब्लैक बॉडी में है ओल्ड मॉडल। तो पहले भी ये ट्रैक्टर आपने देखा होगा सेम लुक में, लेकिन इसमें अभी काफ़ी अपग्रेड कर दिए हैं। मेन जो अपग्रेड इसके गियर बॉक्स में हुआ है, इसमें पावर बहुत ज़्यादा अपग्रेड हो चुकी है और उसी के साथ थोड़ी सी लुक में भी मॉडिफिकेशन की गई है। तो आज इसको इस्तेमाल करते हैं और उसी के साथ इसकी टेस्टिंग भी है। फर्स्ट टाइम चला रहे हैं इसको अपग्रेड करने के बाद।
हाँ जी दोस्तों, अपने मिनी फार्म हाउस पे काम चल रहा है। अभी जो है इसके बेस पे काम कर रहे हैं। मेन इसकी बाउंड्री तो हमने बना दिया है। तो अभी जो है इसमें बेस में मजबूती देने के लिए हम सरिये डालेंगे और उसी के साथ मटेरियल भी चाहिए। तो सामान सारा लेके आते हैं और उसी के साथ इसमें मजबूती देने के लिए इस बार जो है बीम निकालेंगे। और बीम के लिए जो जो सामान चाहिए वो सारा अपने फार्म हाउस में पड़ा हुआ है, दूसरे बड़े फार्म हाउस में, तो वहाँ से लेके आते हैं। और उसको लाने के लिए इस्तेमाल करेंगे अपना जॉन डियर। ट्रॉली इसके पीछे डाली हुई है ऑलरेडी। हाँ जी दोस्तों, जैसा कि आपने लास्ट क्लिप में देखा कि अपना ये जो मिनी फार्म हाउस है, इसके जो 6 पिलर हैं, इन पिलरों पे काम शुरू कर दिया है। तो इसको बनने में ना थोड़ा सा टाइम लगेगा, थोड़ा सा ज़्यादा टाइम ही लगेगा वैसे तो, क्योंकि ये जो पिलर है ना, इसको सूखने में 2-3 दिन चले जाएंगे। उसके बाद जो है आगे जो पिलर की हाइट है उसको और बढ़ाना है। ये जो डाई है इसको निकाल के ऊपर करके फिर भरेंगे, तो इसमें टाइम लगेगा। तो ये जो प्रोजेक्ट है ये थोड़ा सा स्लो चल रहा है अपना। बाकी चलो कोई बात नहीं, अगर यहाँ पे काम स्लो चल रहा है तो हमारे और भी नए प्रोजेक्ट शुरू किए हुए हैं, उन पर करते हैं काम कंटिन्यू। तो यहाँ पे अपने ऑलमोस्ट सारे ट्रैक्टर आ चुके हैं। तो सबसे पहले इस्तेमाल करेंगे अपने 2 ट्रैक्टर जॉन डियर दोनों ही। तो ये जो वॉचिंग स्टेशन है इस पे काम करते हैं। इस जगह पे ईंटें लानी है, तो ईंटें लेके आते हैं अपने जॉन डियर से। और उसी के साथ यहाँ पे ना एक गड़बड़ होगी, और ये जो पोर्शन है ना, इतना ये पोर्शन थोड़ा सा कमज़ोर रह गया। इसके नीचे पानी था तो मिट्टी भी थोड़ी सी गीली थी, और उस वजह से ना ये सारा नीचे बैठ गया ये पोर्शन। तो ये जो इतना पोर्शन है ना, इसको तोड़ के दोबारा बनाना पड़ेगा। तो वैसे भी इस पर काम करना था, क्योंकि ये जो रैंप है ये अभी बाकी है करने वाला इस पर काम। तो देखते हैं इसी वीडियो में इस पर भी काम शुरू करते हैं। ये जो पोर्शन है इसको तोड़ के और ये रैंप जो है ये कंप्लीट करते हैं वहाँ तक। ठीक है, ये जो एरिया है ये तैयार करेंगे आज की वीडियो में।
हाँ जी दोस्तों, जैसा कि आपने क्लिप में देख ही लिया है कि दोनों ट्रॉलीज जो है ले आए अपने लोकेशन पे। तो इस जगह पे दीवार निकालनी है, तो बाउंड्री का काम जो है नेक्स्ट वीडियो में शुरू करेंगे। ये वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के वीडियो में थोड़ा सा डैम पे भी काम किया है और उसके अलावा फार्म हाउस पे भी काफ़ी काम जो है हो चुका है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।